हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे एक शॉर्ट वीडियो में। तो ये है मेरे सामने न्यू ड्यूक 250 2025 विथ TFT और साथ में DRL, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो इसका फुल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे आ चुका है, आप लोग जाके देख सकते हो फुल वीडियो। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक के पहुँचते रहे।